Hey, hi all. Ketan this side, and welcome to the podcast. Today we have with us CA Dheer Modi, co-founder at Drona Chartered. Hey, hi Dheer. Welcome to our show. Thank you, Kesav. Badhiya, sir. So Dheer, it will be great if you gave us a brief introduction to our viewers. Sure. So I'm from Bombay, and I cleared all my CA levels in the first attempt. तो आई क्लियर सी ए इन मे 21। तो उस टाइम कोविड के वजह से काफी कुछ इफ्स एंड बट्स चल रहे थे, जिसकी वजह से अटेम्प्ट जुलाई 21 में हुआ। एंड सो आई डिड माई 3 years आर्टिकलशिप विद डेलॉइट इन इंटरनल ऑडिट। देन आफ्टर क्लियरिंग सी ए आई ऑलवेज हैड अ पैशन फॉर टीचिंग। तो आई स्टार्टेड द्रोणा चार्टर्ड विद वन ऑफ माई फ्रेंड्स। एंड सो विद द्रोणा चार्टर्ड आई वर्क एट रिलायंस फॉर 6 months, बट देन दोनों मैच मैनेज नहीं हो पा रहे थे। So then eventually I stopped working and now I'm focusing full time on Drona Chartered. Okay, so you are full time teacher. Great. So Dheer, as we know that you are into the mentoring as well as you cleared your CA Chartered Accountancy in all the levels in first attempt. So can you share your experience of CA final? How did you prepare? How did you plan your studies? And what challenges did you face while preparing your CA final studies? When I was going for my leave, so Deloitte may we got about five and a half months leave, including the ITT and GMCS training. So usme mere colleague the Jigar Joshi, and so he before leaving he told me ki Dheer, ek cheez yaad rakhna, CA is not a sprint, it is a marathon. Kyunki studying for 5-6 months continuously at a stretch, तुम पहले दिन 14 घंटे रख लो, 16 घंटे रख लो, यू कैन नॉट कंटिन्यू दिस। तो दीज वर द गोल्डन वर्ड दैट आई लिव्ड विद, यू नो व्हाट यू हैव टू बी इज कंसिस्टेंट। एंड सो मेरी सारी क्लासेस तो हो चुकी थी ऑलरेडी ये एग्जाम लीव होने से पहले, तो एटलीस्ट दैट पार्ट वॉज सॉर्टेड। तो मेन वॉज ओनली द सेल्फ स्टडी, एंड आई वॉज एट अ हॉस्टल। इधर बॉम्बे में एक हॉस्टल है, आरवीजी हॉस्टल, इट इज ओनली मेंट फॉर सीए स्टूडेंट, सीए फाइनल स्टूडेंट्स। So there I got a lot of help from, you know, my seniors, and getting the right direction and right mentorship from them really helped me. Because what happens is, since CA ka apna koi proper college to hai nahi, it is all your individual decision that you take. Bhai classes kisse lena hai, classes lena hai ya nahi lena hai, ye main khud se kar sakta hu ya iski classes ki zarurat hai. So I think having someone to guide you for it is very important, kyunki dekho efforts to aapko khud hi karne padenge. टीचर आपको पढ़ा देगा, आपको काफी कुछ सिंप्लीफाई भी कर देगा, बट एंड ऑफ द डे इट इज योर एफर्ट्स, योर रिजल्ट्स जो तुम्हारे रिपोर्ट कार्ड पे शो होगा। तो आई थिंक फॉर सीए इट इज नॉट अ डिफिकल्ट कोर्स, बट बिकॉज इट इज सो वास्ट, उसके वजह से इट बिकम्स अ रियली चैलेंजिंग टास्क टू यू नो क्लियर दिस एग्जाम। ओके, सो बेसिकली सीए फाइनल में हम कह सकते हैं कोर्स इतना डिफिकल्ट नहीं है, इट्स द काइंड ऑफ mentorship that matters a lot, or the direction that you need to work with, or hard work in a particular right direction that matters a lot for clearing this exam in the first attempt. Any day, correct? Because itna huge subject hai, aap apne logo ki photos dekhoge CA clear karne ke baad wo apne books ke saath khade rehte hain, unki 6 feet 7 feet ki books rehti hai. So the thing I feel is ki तो मैंने भी एक फोटो वैसी डाली थी इंस्टाग्राम पे। हाँ, आपकी फोटो आई है मेरी टीम के पास। हाँ, तो मैंने वो फोटो डाली थी व्यूअर्स को, तो चलो सर आप कंटिन्यू रखो, मैं फिर कंटिन्यू करता हूँ, दिखाता हूँ। हाँ, द फन फैक्ट अबाउट द फोटो इज दोज आर नॉट माय बुक्स, बिकॉज़ मैंने जब अपना अटेम्प्ट क्लियर किया था आई हैड बुक्स आई थिंक टिल द लेंथ ऑफ माय नीज, आई वांटेड टू कीप इट स्मॉल, तो मैं पढ़ते हुए ही अपने खुद के समरी नोट्स बना रहा था। एंड ये सब तो वो तो रहते ही कि यार ऐसी एक बुक्स के साथ एक फोटो तो डालने की मैंने इतना पढ़ा, तो ये एक्चुअली मेरे दोस्त की बुक्स है, बिकॉज माय बुक स्टैक वाज सो लो कि उसके साथ अब क्या ही फोटो खींचूं, बिकॉज एवरीथिंग वाज समराइज्ड टू दैट एक्सटेंट। राइट। सो आपकी फोटोज तो हम दिखाएंगे अभी व्यूअर्स को। बाकी फोटोज पे जाने से पहले धीर, जैसे कि आप बता रहे हैं आप द्रोणा चार्टर्ड में मेंटरशिप वगैरह भी देखते हैं, तो ऐसा क्या है द्रोणा चार्टर्ड में जो आप यूनिक प्रोवाइड कर रहे हैं अपने स्टूडेंट्स को, जो बाकी कोचिंग सेंटर्स या फिर बाकी कोई फैकल्टीज नहीं दे पा रही? राइट, सो ये आइडिया मुझे प्रिपरेशन, अपनी खुद की प्रिपरेशन करते हुए आया था। तो आई नोटिस्ड माय फर्स्ट मेन फियर वाज डीटी,
डीटी की बुक्स देख के डर लगता है, वो मार्केट में बुक्स आ रही है नोन एज कॉम्पैक्ट, विच इज नोन एज अ समरी. तो जब जब कोई सब्जेक्ट की समरी बुक ही आपके 700 पेजेस की समरी है, तो आई फेल्ट यार ये 1.5 डेज में कैसे कवर होगा, ये स्टूडेंट कैसे कवर पाएगा 1-1.5 दिन में. यार फैकल्टीज को तो दे डू दिस डे एंड नाइट, उनको तो ये सब रटा हुआ रहता है, तो उनके लिए दे डोंट अंडरस्टैंड कि यार स्टूडेंट को 8 सब्जेक्ट पढ़ने, अगर वो 8 सब्जेक्ट पढ़ेगा और उसमें एक एक आपकी बुक इतनी बड़ी है, तो इट बिकम्स क्वाइट अ चैलेंजिंग टास्क. तो आई रियलाइज कि यार इसका देर हैज टू बी अ इजियर शॉर्टर वे टू क्रैक दिस कोड. तो मैंने अपने खुद के उस टाइम हैंड रिटन समरी नोट्स बनाए थे फॉर डीटी आईडीटी, एंड मेरा पूरा डीटी सब्जेक्ट उस टाइम करीब 75 पेजेस में कवर हो गया था. एंड उसके बाद आई ओनली फोकस्ड ऑन क्वेश्चन बैंक्स एंड माई नोट्स. फिर क्वेश्चन बैंक में कुछ भी अगर कोई एडिशनल पॉइंट्स या कुछ मिलते रहे तो वो आई कीप एडिंग इन माई नोट्स. तो एक वो एक समराइज डीटी का वो बन गया था एंड आई वॉज वेरी प्राउड ऑफ इट. तो मेरे हॉस्टल में भी काफी लोगों ने उस टाइम वही नोट्स के जेरोक्स ले लिए थे, बिकॉज हम हॉस्टल की लाइब्रेरी में साथ में पढ़ते थे. तो आई फील है द्रोणाचार्टर्ड व्हाट माय मेन एम इज कि वी विल समराइज. हम आप आईसीआई की बुक खोल के देखो, कोई भी बुक खोल को देखो, उसमें एक कंटेंट जो 8 लाइन में एक्सप्लेन्ड है, आई कैन समराइज दैट इन 2 लाइन, क्योंकि उसमें इतना सारा कुछ भरा रहता है जो जरूरत ही नहीं रहती है. तो आई थिंक द्रोणाचार्टर्ड माय एम इज एट समराइजिंग एवरी सब्जेक्ट. तो अभी करेंटली आई हैव समराइज डीटी आईडीटी एंड एससीएमपी ऑल 3 ऑफ देम इन 50 पेजेस, एंड ऑडिट अभी इज इन वर्क इन प्रोग्रेस, तो वो May 23 के लिए रिलीज होगा. तो ऑडिट विल बी इन अबाउट 75 to 100 पेजेस, तो उसमें आपका पूरा पोर्शन कवर हो जाएगा. एंड मैंने खुद भी यही नोट्स यूज करके पढ़ा है, तो लाइक आई कैन गारंटी कि दीज आर यूजफुल. दीज आर यूजफुल. सो अभी देर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ सो दैट यू कैन शो हाउ यू हैव कंपाइल्ड द सब्जेक्ट टू आवर व्यूअर्स. व्यूअर्स को आपकी फोटो दिखाना चाहता हूँ कि आपने कैसे सीए फाइनल की प्रिपरेशन करी और कितनी सारी बुक्स, आपकी हाइट से भी ज्यादा आपकी बुक्स थी सीए फाइनल की, और आपने इतनी सारी बुक्स को पढ़ा और किस तरीके से अपनी सारी बुक्स को आपने कंपाइल करा फॉर योर सेल्फ, एंड आगे आप यही सारी चीज अपने व्यूअर्स के लिए फिर अपने स्टूडेंट्स के लिए भी कर रहे हैं, और बहुत ही रीजनेबल कॉस्ट पे आप ये अपनी सारी बुक्स पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल करा रहे हैं स्टूडेंट्स को. तो धीर एक एक सब्जेक्ट करके हम कवर करेंगे. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जीएसटी के अंदर. तो जीएसटी में एक मेरे पास सैंपल आपकी टीम ने भेजा था मेरे पास, ये तो आप कुछ बताना चाहिए इसके बारे में कि पीडीएफ श्योर. में तो क्या है इसमें और किस तरीके से आपने अपना करा है. आईडीटी पेपर जो है दैट इज बाइफरकेटेड इनटू जीएसटी एंड कस्टम्स. तो जीएसटी इज कवर्ड इन 30 पेजेस एंड कस्टम्स आपके 20 पेजेस में कवर्ड है. एंड वो अनदर थिंग दैट आई नोटिस्ड इन द मार्केट इज कि यार नोट्स लोग कलरफुल नहीं बना रहे, उसको ब्लैक एंड व्हाइट प्लेन, उसको लॉ जो लॉ में लैंग्वेज है वो ही सीधा सीधा डाल दे रहे. तो आई हैव ट्राइड टू मेक द नोट्स एज कलरफुल कि यार तुम नोट्स देख के एटलीस्ट पढ़ने का तो मन करे. बिकॉज क्या होता है कि यार आप क्लास ले लो, आपकी क्लास खत्म हो जाती है, बट वॉट यू हैव रिमेनिंग विद यू एट द एंड ऑफ योर स्टडी, आपकी जो स्टडी लेवल उसमें बस आपके नोट्स रहते हैं, क्लास तो होके खत्म हो गई. तो आई फील कि यार नोट्स आपके बहुत इंपॉर्टेंट होने चाहिए. तो अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो मैंने उसको काफी कलर कोडेड बनाया है. सपोज आप Chapter 4 में अगर जाओगे एग्जेम्पशंस, चैप्टर 4, करेक्ट. दिस इज द एग्जम्पशन चैप्टर. हाँ, तो अब इसमें आई नोटिस किया जब अगर तुम्हें चीजें बतानी कि क्या एग्जेम्प्टिंग क्या नहीं है, तो देयर इज अ वेरी सिंपल फॉर्म. तो एवरीथिंग इन ग्रीन इज एग्जेम्प्ट एंड एनीथिंग इन रेड विल बी टैक्सेबल. तो जब कलर कोडेड आप कर दो तो यार सामने वाले को याद रहता है कि हाँ मैंने ये फिगर रेड में देखा था, तो ये चीज एग्जेम्प्ट है, ये मुझे ऐसे याद रखनी है. तो जहां जहां पे भी हो सके उधर मैंने छोटे मोटे डायग्राम्स ऐड किए, थोड़ा बहुत टेक्स्ट ऐड कर दे कि याद करने में इजियर हो. ग्रेट. तो आपने कलर कोडिंग ग्रीन एंड रेड में करके, सो दैट जैसे छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं कि यार ये हाँ कार्टून्स हैं एकदम. और ये कलर है, सो दैट इट विल बी मोर इजियर फॉर द स्टूडेंट टू रिमेम्बर द टॉपिक एज वेल एज इट विल बी इजियर फॉर देम टू रीड एंड रिमेम्बर दिस टॉपिक बिफोर एग्जाम. करेक्ट. लाइक व्हाई नॉट, जब हम छोटे बच्चों की बुक्स बनाते तो वो कलरफुल बनाते ना, सो दैट देयर इज अ इंक्लिनेशन टू रीड द बुक. यू हैव टू मेक इट अट्रैक्टिव. अट्रैक्टिव, राइट. तो व्हाई नॉट डू इट फॉर सीए स्टूडेंट्स एज वेल, डू वी नॉट डिजर्व इट? या वी ऑल्सो डिजर्व समथिंग लाइक ऐसे ही. अगर मैं दिखाऊं अपने व्यूअर्स को बाकी सब्जेक्ट्स, एस सी एम पी में भी आपने 50 पेजेस के अंदर अपना सारा
each and every topics along with the formulas and every concept you have compiled it. And similarly, अगर मैं बोलूँ DT के अंदर भी जो कि बहुत बड़ा, अगर मैं teachers की book की बात करूँ तो summary book की 500 to 700 pages होती है और content book उनकी around 2500 to 3000 pages की book होती है. वो पूरे content को आपने 50 pages के अंदर इसको compile कर रखा है और summary book दी है बच्चों के लिए, so that in 1.5 days वो इसको summarize कर सकें. Any day, because ultimately it is a very important thing कि आप जो वो 1.5 days में पढ़ते हो वो आपको जब सामने एग्जाम में दिख जाए तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अलग ही हो जाता है. तो इसमें आप जैसे डीटी में देखेंगे तो ये मैंने टीडीएस के चार्ट बनाया था. Okay. आप और कोई फैकल्टी की बुक में देखेंगे तो उन्होंने टीडीएस को कुछ नहीं तो एटलीस्ट 20-25 पेजेस में रखा है. बट यार आप जब तो व्हेन आई वाज रीडिंग दिस मैंने अपनी खुद की एक्सेल बनाई थी कि यार मैं कैसे इतने सारे रेट्स इतने सेक्शन है हाउ डू आई रिमेम्बर दिस. तो आई रियलाइज कि यार इसको बहुत सिंपलीफाइड वर्जन में टेबल फॉर्मेट में बना सकता है. एंड मैं बस टीडीएस के लिए ये दो पेजेस रख के गया था एंड पेपर इसी में से आया था. टीडीएस अगर मेरे को याद है, टीडीएस अगर सीए फाइनल में हम लोग करें तो एक मतलब सिग्निफिकेंट 4 to 8 marks का हर बार टॉपिक आता है और रेट्स को याद कर पाना और लिमिट्स को याद कर पाना एक बहुत चैलेंजिंग टास्क होता है बच्चों के लिए. और इतने सारे कंटेंट को याद रखना पेपर में और लास्ट 1.5 डेज में उसको रिवाइज करना बहुत डिफिकल्ट टास्क होता है एग्जाम से पहले. करेक्ट. तो इसलिए उसको टेबुलर फॉर्मेट में और आप देखेंगे तो मैंने रेट्स को भी फिर ऐसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया है. तो रेट स्टार्ट्स विद 0.1% एंड गोज ऑल द वे डाउन टिल 30%. तो एटलीस्ट आपको याद रहता कि यार मैंने ये ऊपर देखा था तो ये मस्ट बी 5% से कम का रेट होगा. तो आपको पिक्चर मेमोरी भी जितना याद हो सके उस टर्म्स में रखा है. सिमिलरली अगर मैं बाकी सब्जेक्ट की तरफ आऊं, अब अभी आप ऑडिटिंग का प्रिपेयर कर रहे हैं, ऑडिटिंग का शायद आप बोल रहे हैं कि 100 पेजेस में आप कंप्लीट कर देंगे. 100 से कम ही हो जाएगा, इनिशियल टारगेट वाज 100 बट आई रियलाइज कि वो और छोटा हो जाएगा. तो 75 टू 100 पेजेस में आपका कंप्लीट 100% ऑडिट. जैसे डीटी आईडीटी में आई वुड स्टिल से कि इट इज अ एग्जाम ओरिएंटेड नोट्स. आपके थोड़े बहुत चैप्टर जो बहुत कम वेटेज के लिए आते हैं दे हैव बीन इग्नोर्ड. बट आपका ऑडिट में तो आपका 100% कवरेज रहेगा. आप ICA मॉड्यूल का कोई भी पेज खोल लो एंड आपको वो नोट्स में मिल जाएगा. अगेन इसमें थोड़ा सा मैंने रिसर्च अब मेरी टीम ने भी करी थी इसमें, तो हमने जैसे देखा कि ICA के काफी सारे क्वेश्चंस अगर हम स्टडी मटेरियल के देखें तो काफी सारे क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट आपने इन नोट्स के अंदर कंपाइल कर रखे हैं. सो दैट स्टूडेंट नीड टू रिवाइज ओनली दिस नोट्स बिफोर दिस एग्जाम. उसको कुछ और मटेरियल रेफर करने की जरूरत नहीं है, बस ये नोट्स रेफर करो और ICA के क्वेश्चंस देखो एंड यू आर गुड टू गो फॉर द एग्जाम. करेक्ट, इट इज मोर देन इनफ. ग्रेट. तो अभी आप कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए आपने नोट्स प्रोवाइड करा रखे हैं, मार्केट में आपके कौन कौन से अवेलेबल हैं और किस रेट पे आप ये इतना वैल्यूएबल कंटेंट प्रोवाइड करा रहे हैं स्टूडेंट्स को? तो अप टिल नवंबर 22 मैं आई वाज प्रोवाइडिंग सॉफ्ट कॉपीज. तो दैट वाज एट द मिनिमल प्राइस ऑफ 199 कि पहले इनिशियली व्हेन आई जस्ट लॉन्च मैंने सब फ्री में डाला था. बट आई रियलाइज की यू नो फ्री को इतनी वैल्यू नहीं होती तो आई केप्ट अ वेरी मिनिमल चार्ज. एंड फॉर नवंबर 22 तक आई वुड ईमेल देम सॉफ्ट कॉपीज टू स्टूडेंट्स. बट आई रियलाइज की बहुत स्टूडेंट्स के फिर मेरे मैसेजेस आए कि सर हम इसका ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट आउट निकालते हैं, हम इसका जब कलर प्रिंट आउट निकालते हैं तो इट बिकम्स वेरी कॉस्टली फॉर अस. तो एंड आई जस्ट टोल्ड यू कि मेरे नोट्स कलर कोडेड है एंड आप अगर नोट को यही ब्लैक एंड व्हाइट में कर लो तो इट डिफीट द पर्पज. तो देन अभी मई 23 से आई हैव लॉन्च माई ओन वेबसाइट एंड उस पर ऑर्डर्स लेता हूँ एंड स्टूडेंट के घर पे हार्ड कॉपी आ जाती है. तो इंस्टेड ऑफ सो आई मूव फ्रॉम द सॉफ्ट कॉपी टू द फिजिकल हार्ड कॉपी जिससे कि यू नो स्टूडेंट डजंट हैव टू टेक द एफर्ट्स और द कॉस्ट ऑफ टेकिंग अ प्रिंट आउट. तो अभी नोट्स आई हैव डन इट एट 449 टू इंक्लूड ऑल द कोरियर एंड फिजिकल हार्ड कॉपी एंड ऑडिट इज 499. Okay, so ये आपका रेट चार्ट है. ग्रेट. अदर देन दिस द्रोणा चार्टर्ड में आप और कौन कौन से प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहे हैं स्टूडेंट्स को? सो अपार्ट फ्रॉम द नोट्स आई ऑल्सो डू मेंटरशिप. बट मेंटरशिप को मैं ज्यादा एडवर्टाइज नहीं करता बिकॉज आई कीप अ वेरी स्मॉल बैच ऑफ स्टूडेंट्स. तो मैक्सिमम आई कीप 10 स्टूडेंट्स पर अटेम्प्ट. एंड द रीजन बिहाइंड इज कि व्हेन आई कीप सो मेनी इफ आई कीप मोर देन 10 स्टूडेंट तो इट बिकम्स डिफिकल्ट फॉर मी टू कीप अ ट्रैक ऑन ईच वन ऑफ देम. तो वो इंडिविजुअल अटेंशन नहीं मिलता बिकॉज बाकी काफी सारे टीचर्स एंड बाकी सारे फैकल्टी दे टेक मेंटरशिप इन बल्क
एंड उनको फिर वो ऐसे डेली मोटिवेशनल मैसेजेस वॉइस नोट बल्क में भेजते रहते हैं. तो आई कीप अ मोर पर्सनल टच विद माई स्टूडेंट्स, यू नो क्या चल रहा है अभी, कौन सा लेक्चर क्या कर रहे हो, कौन सा सब्जेक्ट कर रहे हो. तो वॉट माई एक्सपीरियंस विद मेंटरशिप हैज बीन कि बहुत स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं कि वो लोग एक बार में एक सब्जेक्ट उठा लेते हैं एंड दे एम कि एक बार मेरा SFM ये 20 दिन में खत्म हो गया, आफ्टर SFM देन आई विल स्टार्ट विद FR, फिर FR मेरा सपोज 20 डेज में खत्म हो गया, देन आई विल पिक अनदर सब्जेक्ट. तो इसमें इशू क्या होता है, व्हेन यू हैव 8 सब्जेक्ट्स टू स्टडी एंड आप ऐसे एक एक करके पूरा सब्जेक्ट पूरा खत्म करते हो, तो आपके लास्ट सब्जेक्ट पर आप जब पहुंचते हो, देर इज अ ह्यूज गैप बिटवीन आपने जो फर्स्ट सब्जेक्ट खत्म किया था एंड आपका लास्ट सब्जेक्ट खत्म होता है. तो ये गैप की वजह से व्हेन यू स्टार्ट दिस फर्स्ट सब्जेक्ट अगेन, इट इज एज गुड एज यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम स्क्रैच. तो वॉट आई एडवाइस टू माई स्टूडेंट्स इज कि आप कभी भी एक सब्जेक्ट एक बार में खत्म नहीं करो, आप छोटे छोटे पार्ट्स इधर उधर से उठाते रहो. आज मैंने FR के 2 NDAs कर लिए, DT का मैंने एक छोटा सा बेसिक कंसेप्ट का चैप्टर खत्म कर लिया, एंड ऐसे यू देयर इज अ टाइम टेबल, सो यू कीप मार्किंग कि मेरा ये हो गया है. तो वॉट माई प्लान इज कि आप इनिशियली 2-2.5 months में आप सारे सब्जेक्ट उठा लोगे थोड़ा बहुत इधर उधर करके, एंड कोई भी खत्म नहीं होगा. एंड बाद में जब आपके खत्म होंगे तो आपके सारे सब्जेक्ट विद इन अ स्पैन ऑफ यू नो 2-3 weeks आपके सारे सब्जेक्ट एक साथ खत्म होंगे. एंड द बेनिफिट ऑफ दिस इज कि आपके अभी सारे सब्जेक्ट फ्रेश है, आप बस पेजेस भी जब पलट रहे हो टू रीच द चैप्टर आप जो कर रहे हो, आप बीच में यू विल सी अनदर 7 things व्हाइल यू रीच द चैप्टर. तो यू नो ऑल ऑफ दीज थिंग्स एक्ट इन योर मेमोरी एंड आपको ये सब चीजें याद रह जाती है एट सम पॉइंट ऑफ टाइम. तो मेन मेरा एक बेसिक ये सारी ये एडवाइस है स्टूडेंट्स को कि एक बार में एक सब्जेक्ट खत्म मत करो. ग्रेट, इससे मेरे को थोड़ा सा याद आ रहा है, जैसे हम स्कूल में पढ़ा करते थे तो हमारे जो स्कूल में टीचर्स होते थे वो क्या करते थे, पहले हमारे यूनिट टेस्ट होता था, फिर सेकंड यूनिट टेस्ट, फिर हाफ ईयरली, फिर थर्ड यूनिट टेस्ट, फोर्थ यूनिट, फिर ऐसे करके वो सिलेबस को धीरे धीरे कंप्लीट कराते जाते थे। और एट द एंड ऑफ द डे मतलब हम साल के अंत में हमारा सारा का सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाता अलॉन्ग विद ऑल द सब्जेक्ट्स। तो एग्जैक्टली मतलब अब बच्चे प्रोफेशनल हो गए हैं तो बच्चे वो चीज को भूल गए हैं जो हमारे बेसिक्स है, फंडामेंटल्स है, और कहीं ना कहीं ये बहुत पेनफुल होता है क्योंकि बच्चा एक सब्जेक्ट कवर करता है, फिर दूसरा, जब पहले पे वापस पहुंचता है 8 सब्जेक्ट पढ़ने के बाद, तब तक वो उसके लिए ब्लैंक हो चुका होता है, वो बिल्कुल नया हो चुका होता है, तो लिंक टूट जाता है बच्चे का उस सब्जेक्ट से। तो ये आपका बहुत बढ़िया इनिशिएटिव है, एक तरह से आप हैंड होल्डिंग सपोर्ट दे रहे हो बच्चों को सो दैट दे डोंट गो डायरेक्शन लेस, और वो अलॉन्ग विद मतलब एक उनके ऊपर मेंटर रहे जो कि ट्रैक करते रहे उनकी प्रोग्रेस को, और फिर वो फर्स्ट शॉट में क्लियर कर पाए सीए को। एग्जैक्टली बिकॉज मेहनत तो देखो सब लोग करते हैं, उसमें देर इज नो डाउट. लोग 4-4, 5-5, 6-6 साल से अटेम्प्ट दे जा रहे, तो इट इज नॉट कि आप मेहनत नहीं कर रहे हो, इट इज जस्ट आपके मेहनत आप सही डायरेक्शन में नहीं डाल रहे हो. यू आर वॉट यू आर लैकिंग इज अ प्रॉपर स्ट्रैटेजी, अ प्रॉपर प्लान बना के चलो, तो सीए इज डेफिनेटली डूएबल. ग्रेट, तो आप भी अतुल की तरह बिलीव करते हैं कि CA 12 से इजी है, या फिर आपका अलग ओपिनियन है इसके ऊपर? नहीं देखो 12th से इजी आई वुड नॉट से, बिकॉज ये 12th फॉर मल्टीपल रीजन. सो 12th इज वन स्टैंडर्ड एंड व्हेन यू आर इन अ स्कूल तो आपको बहुत प्रॉपर नर्चरिंग मिलती है, बहुत प्रॉपर आपके प्रोग्रेस होती रहती है. जैसे आपने जस्ट बोला कि यू नो मल्टीपल एग्जाम्स होते रहते हैं, आपके यूनिट टेस्ट रहेंगे, फिर आपके प्री मॉक्स रहेंगे, आपके सेमेस्टर्स रहेंगे, टिल इवेंचुअली टिल यू गिव अ बोर्ड. तो आप जब तक बोर्ड देते हो यू हैव ऑलरेडी स्टडीड दैट सेम पोर्शन एटलीस्ट 3-4 times एंड आप उस पर टेस्ट भी दे चुके हो. सेकेंड थिंग बिंग आपके सब्जेक्ट्स 12th वर्सेस CA फाइनल में बहुत अलग है एंड नंबर ऑफ सब्जेक्ट भी कम है. 12th में आपको मैक्सिमम 4-5 subjects होंगे, वेरे CA फाइनल में वही आपके पास 8 सब्जेक्ट रहते हैं. तो दैट वुड बी अ ओवर स्टेटमेंट कि CA इज इजियर देन 12th, बट इट इज नॉट एज डिफिकल्ट एज पीपल पोर्ट्रेट टू बी. Great. So, dear, any last sort of advice that you are do want to give to our viewers, कि वो जो अभी तो prepare कर रहे हैं बच्चे मई के लिए या नवंबर के लिए, उनके लिए आप कोई advice देना चाहें? करेक्ट. सो जो स्टूडेंट्स अभी मई और नवंबर के लिए दे रहे, तो आई थिंक दिस वीडियो विल बी रिलीज्ड इन 2022 और जस्ट 2023 स्टार्ट. तो इफ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो, आई जस्ट वॉन्ट यू टू बिलीव इन योर सेल्फ, बिकॉज अगर आप ही खुद में बिलीव नहीं करोगे तो बाकी लोग क्या ही बिलीव करेंगे. तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज यू ट्रस्ट इन योर सेल्फ. आपको किसी से भी कुछ भी हेल्प चाहिए, आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर यही वीडियो के नीचे लिंक में रहेगा, तो यू कैन टेक्स्ट मी एनी टाइम, आई विल ऑलवेज रिप्लाई टू स्टूडेंट्स. एंड एनी आपको कुछ भी हेल्प चाहिए, यू जस्ट नीड टू ट्रस्ट इन योर सेल्फ. आई थिंक दैट्स द वेरी बेसिक एडवाइस दैट आई कैन गिव टू ऑल ऑफ यू. ग्रेट,
So at last, I want to thank you, CA Dhir Modi, for your valuable time that you had given us for our viewers. But at last, I want to thank to our viewers for listening us and for any comments or the feedbacks that you had for our viewers, for Dhir or for me or for my team. Just put the comment below the video. So Dhir or my team, एक एक कमेंट्स को पर्सनली पढ़ेगी और उसको सॉल्व करने में आपके वो उसके आंसर करेगी. एट लास्ट, इफ यू लाइक आवर कंटेंट, प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल प्रोफकास्ट. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे. ओके, नाइस मीटिंग यू केतन.